आपकी जिंदगी में बहुत काम आएंगी ये बातें। पहला, खड़े होकर कंघी करने वाले लोग जल्दी बूढ़े होते हैं क्योंकि यह इंसानी दिमाग पर असर करता है। दूसरा, अमरूद की राख का सेवन करने से पुरानी खांसी खत्म हो जाती है। तीसरा, नाक बंद करके थूक निगलने से हिचकी में राहत मिलती है। चौथा, एक छोटी सी सिगरेट पीने से आपके जिंदगी के 9 मिनट कम हो जाते हैं। पांचवा, रोजाना खाली पेट चना खाने से हड्डियां मजबूत होती हैं तथा हार्ट अटैक का खतरा कम होता है। छठवां, सुबह खाली पेट सेब में नमक मिलाकर खाने से सिर दर्द